मैं आपको मानता हूँ लेकिन हाँ फोटो बोलो यूनियन बैंक में सीनियर सिटीजन का अकाउंट खुलते हैं क्या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के? वो जो 60 प्लस की जो 15 लाख की स्कीम है वो हाँ मेरा इंडियन है उसी से इंडियन है वो। हाँ बोलते हैं उसमें सभी नेशनल बैंक बोलते हैं। तो ये बताओ उसकी प्रोसीजर क्या इंटरेस्ट मिल रही है? इंटरेस्ट मिलने की आपकी डिपेंड मतलब क्वार्टरली इंटरेस्ट मिलता है सर। हाँ क्वार्टरली तो मिलता है, क्वार्टरली इंटरेस्ट मिलता है। लेकिन वो बात बताओ मेरा क्या है एसबीआई में अकाउंट था हाँ एक ब्रांच में हाँ इधर वाली पास में ही। उन्होंने लगे उधर वो लक्ष्मी नगर वाली ब्रांच में कर दिया ट्रांसफर, अच्छा वो इंटरेस्ट नहीं आ रहा मेरे को। तो मैंने कहा कि साहब हमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की परमिशन नहीं मिलेगा तो वापस कर दो ब्रांच में। हाँ क्या हाँ मेरी चुकी है भाई क्या उनसे सर आप जो उसमें है ना? उसमें अकाउंट नंबर लिंक करवा लो स्कीम में।